सो फाइनली हवाबाजी नहीं रुकनी चाहिए मित्र। चैलेंज का 4 डे सुबह एप्पल खा के डॉक्टर से दूरी बनाई भाई। जिम जाते समय बाबू कह रहा है मुझे भी जाना है, स्माइल देख रहे हो भाई उसकी। चले भाई जिम, कभी भाई की फोटो देखी, पुशअप्स मारे भाई। के बाद भाई मारी ये वाली एक्सरसाइज भाई, मैं एक्सरसाइज का नाम याद नहीं भाई, मिक्स चल रहा अपना पूरे हफ्ते। उसके बाद मंडे से रेगुलर होते हैं, प्रॉपर एक्सरसाइज मारते हैं। फिर रात उसने पूछ लिया 28 वाला दूध कितने का है जी। उसके बाद भाई बनाई मिक्सी में अपना प्रोटीन शेक, पोर करा भाई 2 गिलास, एक मम्मी के लिए अपने लिए। प्रोटीन क्या भाई, मैंगो शेक चल रहा है अपना। उसके पहली मील लेके भाई बोलिए काम को तैयार भाई। मिल रास्ते में पवन उठाया बाइक पे, चल दिए सैटरडे भाई। जाम लगा रास्ते में कि भाई भंडारे चल रहे हैं। लंच में खाए चावल भाई, शाम में वही क्रेविंग कॉफी की, चले गए सीसीडी, कॉफी पी भाई। फिर घर पहुंचे, खाना खा भाई। राजस्थान लोग बताएं सब्जी किस चीज की है। सो गाइस मिलते हैं डे 5 में।